स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल कंप्यूटर वर्ल्ड विद रवि में। तो दोस्तों, जिस वैकेंसी का आपको इतने दिनों से इंतजार था वो इंतजार अब ख़त्म हुआ। मतलब दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आरआरबी एनटीपीसी वैकेंसी की। तो दोस्तों, आरआरबी की एनटीपीसी वैकेंसी आ चुकी है, जिसका नोटिफिकेशन आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी डेट्स की। तो डेट ऑफ पब्लिकेशन इन आरआरबी वेबसाइट, मतलब दोस्तों ये नोटिफिकेशन 13 तारीख को आया है, 13 सितंबर 2024 को। और दोस्तों ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट 14 सितंबर 2024 है। और दोस्तों रजिस्ट्रेशन क्लोजिंग डेट 13 अक्टूबर 2024 23:59 पर है। और दोस्तों आपकी फ़ीस पेमेंट की लास्ट डेट 14 अक्टूबर से 15 अक्टूबर 2024 तक है। और दोस्तों आपकी करेक्शन डेट 16 अक्टूबर 2024 से 25 अक्टूबर 2024 तक है। और दोस्तों अब बात करते हैं वैकेंसीज़ की। तो दोस्तों आपकी टोटल 8113 वैकेंसीज़ हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पोस्ट वाइज वैकेंसीज़ की। तो दोस्तों चीफ कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइज़र, ये लेवल 6 की जॉब है। इसकी इनिशियल पे 35,400 रुपये है और इसका मेडिकल स्टैंडर्ड B2 है। और दोस्तों अगर बात करें इसके लिए एज लिमिट की तो 18 साल से 36 साल तक है। और दोस्तों अगर इसकी टोटल वैकेंसीज़ की बात करें तो वो 1736 हैं। अब दोस्तों बात करते हैं स्टेशन मास्टर की, वो भी लेवल 6 की है। उसकी आपकी इनिशियल पे 35,400 रुपये है। और दोस्तों इसका मेडिकल स्टैंडर्ड A2 है। और अगर इसकी एज लिमिट की बात करें तो इसकी भी 18 से 36 साल है। और दोस्तों इसकी वैकेंसी 994 है। अब दोस्तों बात करते हैं गुड्स ट्रेन मैनेजर, ये दोस्तों लेवल 5 की है। इसकी दोस्तों इनिशियल पे 29,200 रुपये है और इसका मेडिकल स्टैंडर्ड A2 है। और दोस्तों इसकी एज लिमिट की बात करें तो 18 साल से 36 साल है। इसकी टोटल वैकेंसी 3,140 हैं। अब दोस्तों बात करते हैं जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की। तो दोस्तों ये लेवल 5 की है। इसमें दोस्तों आपकी इनिशियल पे 29,200 रुपये होने वाली है। और दोस्तों इसका मेडिकल स्टैंडर्ड C2 है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी एज लिमिट के बारे में। तो इसकी एज लिमिट भी 18 साल से 36 साल है। और दोस्तों अगर इसकी वैकेंसीज़ की बात करें तो इसमें 1,507 वैकेंसीज़ हैं दोस्तों आपकी। अब दोस्तों बात करते हैं सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की। तो दोस्तों उसमें ये लेवल आपकी 5 की है। इनिशियल पे इसकी दोस्तों आपकी 29,200 रुपये होने वाली है। और दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड C2 है। और दोस्तों ये एज लिमिट है 18 साल से 36 साल। अब दोस्तों इसकी वैकेंसीज़ की बात करें तो इसमें वैकेंसीज़ आपकी टोटल 732 वैकेंसीज़ हैं। दोस्तों इन सबको मिला के आपकी देखो 8,113 वैकेंसीज़ हैं। दोस्तों ये सिर्फ ग्रेजुएट लेवल के लिए है, जो 12th पास है उनके लिए वैकेंसीज़ आएगी बाद में। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों इसमें आपको 3 साल रिलैक्सेशन भी दिया गया है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं स्टेज ऑफ एग्ज़ाम की। दोस्तों इसमें सबसे पहले आपका CBT होएगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम टेस्ट। उसके बाद दोस्तों आपका CBAT मतलब कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट या फिर टाइपिंग स्किल टेस्ट TST होगा, जो कि कुछ इस प्रकार है। कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट स्टेशन मास्टर के लिए होगा और टाइपिंग स्किल टेस्ट सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए होगा। और दोस्तों गुड्स ट्रेन मैनेजर सीनियर कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइज़र के लिए CBT एग्ज़ाम के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। अब बात कर लेते हैं अगले स्टेज के लिए कैंडिडेट कैसे शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। तो दोस्तों स्टेज 2 के लिए 15 गुना बच्चे लिए जाएंगे। और दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए वैकेंसी के 8 गुना बच्चे लिए जाएंगे। अब दोस्तों बात करें नेगेटिव मार्किंग की, तो इसमें आपकी 1/3 की नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। अब दोस्तों बात करें एज लिमिट के बारे में, तो इसमें आपकी एज मैंने पहले बताई थी 18 साल से 36 साल होने वाली है। और दोस्तों जनरल एंड EWS के लिए 2 जनवरी 1989 और OBC नॉन क्रिमिनल के लिए 2 जनवरी 1986 एंड SC एंड ST के लिए 2 जनवरी 1984 होने वाली है। और दोस्तों 1 जनवरी 2007 के बाद की डेट ऑफ बर्थ इसमें मान्य नहीं है। और दोस्तों अब बात करते हैं रिलैक्सेशन की। तो आप अपनी कैटेगरी वाइज
एज रिलैक्सेशन देख सकते हैं, जो आपको अपनी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। और दोस्तों अगर आपको इसकी पूरी PDF चाहिए तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा इस वीडियो के, वहाँ से आप जाकर उसको फॉलो करके इस PDF को देख सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, ये देखिए दोस्तों आप आगे का देख सकते हैं इसमें रिलैक्सेशन की उसमें लिस्ट में। अब दोस्तों आगे बात करेंगे हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो दोस्तों इसमें दोस्तों आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। और दोस्तों बात करें फ़ीस की तो स्टेज 1 CBT के लिए 500 रुपये होने वाली है। और दोस्तों जो कि आपके एग्ज़ाम होने के बाद 400 रुपये रिफ़ंड हो जाएंगे। और दोस्तों बात करें PWBD फीमेल ट्रांसजेंडर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स एंड ST माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के बारे में, तो दोस्तों इनकी फ़ीस 250 रुपये होने वाली है, जो कि पेपर के बाद फुल्ली रिफ़ंड कर दी जाएगी। और दोस्तों बात करें मोड ऑफ़ पेमेंट की तो दोस्तों इसकी पेमेंट ऑनलाइन होगी, जो आप इंटरनेट बैंकिंग, डेबिट क्रेडिट कार्ड और UPI से पे कर सकते हैं। और दोस्तों अगर बात करें इसके कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की तो दोस्तों आपकी उसकी ड्यूरेशन 90 मिनट होने वाली है। और दोस्तों इसमें जनरल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चन और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 30 क्वेश्चन होने वाले हैं। दोस्तों टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन इसके 100 होने वाले हैं। और दोस्तों इसकी एग्ज़ाम की टाइमिंग तो मैंने आपको बता दी है, 90 मिनट्स होने वाली है। और दोस्तों PWBD कैंडिडेट्स के लिए इसकी टाइमिंग पेपर की 120 मिनट होने वाली है, जिसमें दोस्तों आपकी 1/3 की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। सिलेबस के ऊपर हमारी अलग से वीडियो आएगी, आप वहां से जाकर उसको देख सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं स्टेज 2 के बारे में, जो आपका दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। इसके लिए दोस्तों आपके वैकेंसी के 15 गुना बच्चे लिए जाएंगे। दोस्तों इसकी ड्यूरेशन टाइम 90 मिनट होने वाली है, जिसमें दोस्तों आपके जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन आएंगे और मैथमेटिक्स के 35 क्वेश्चन आएंगे। और दोस्तों जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के दोस्तों आपके 35 क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों टोटल 120 क्वेश्चन आएंगे आपके। और दोस्तों एक क्वेश्चन 1 नंबर का होने वाला है। और दोस्तों इस एग्ज़ाम में भी आपके PWBD कैंडिडेट्स के लिए 120 मिनट की टाइमिंग होने वाली है। और दोस्तों 1/3 की नेगेटिव मार्किंग होने वाली है। तो दोस्तों इसकी सिलेबस की वीडियो जल्दी आएगी, उसे देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको हमारे चैनल पर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और दोस्तों अगर बात करें टाइपिंग स्किल टेस्ट की तो दोस्तों आपकी उसमें इंग्लिश की टाइपिंग की 30 वर्ड पर मिनट मांगे गए हैं और हिंदी की टाइपिंग के 25 वर्ड पर मिनट मांगे गए हैं। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो यहीं ख़त्म हुई। आई होप मैंने जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो आपको समझ आ गई होगी। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों इसके फॉर्म फिलअप के ऊपर ही जल्दी वीडियो आएगी। थैंक यू।